अन्नू जी, आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। बहुत प्यार से लिखे हैं शायरी को। चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। अन्नू जी, प्यार मोहब्बत आस की ये बस अल्फाज थे, कि प्यार मोहब्बत आस की ये बस अल्फाज थे, मगर जब तुम मिले तब इन अल्फाजों को मायने मिले। अन्नू जी, मगर जब तुम मिले तब इन अल्फाजों को मायने मिले। आई लव यू अनु जी, हम आपसे बहुत प्यार करते हैं जी। आई रियली लव यू।